नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ अमरूद। अक्का, स्वाद भी सेहत भी। मुझे खाने से शरीर को मिलता है भरपूर विटामिन सी और इम्यूनिटी होती है मजबूत। अगर मुझे आधा काटकर हल्की आंच पर सेक कर खाओ तो खांसी में भी मिलती है राहत। मैं पाचन को मजबूत बनाता हूँ और पेट को रखता हूँ स्वस्थ।